أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. آمنت بالله صدق الله العظيم. بشك الله اور اس کے فرشتے نبی پر رحمتیں نازل کرتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی نبی پر رحمت بھیجو اور آپ کو سلام کرتے ہوئے سلامتی بھیجو. بے شک وہ لوگ جو اللہ کو اور اس کے رسول کو اذیت پہنچاتے ہیں ان پر اللہ کی لعنت ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور اللہ نے ان کے لیے ذلت والا عذاب تیار کر کے رکھا ہے. اور جو لوگ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو بغیر کسی جرم کے اذیتیں پہنچاتے ہیں تو انہوں نے بہت بہتان اور کھلا گناہ اپنے اوپر لاد لیا ہے. یہ ہے ان آیات مبارکہ کا مفہوم و ترجمہ جو آج کی مجلس میں تلاوت کی گئی ہیں، اور یہ سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 56، 57 اور 58 تین آیات تھیں جو ابھی ہم نے تلاوت کی ہیں. ان میں جو پہلی آیت ہے وہ بڑی مشہور آیت ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر رحمتیں نازل کرتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اے ایمان والو تم بھی نبی کے اوپر صلات بھی بھیجو اور سلام بھی بھیجو، درود و سلام نبی کے اوپر بھیجو. یہ ہے وہ مشہور آیت جو ہم نے اور آپ نے بار بار سنی ہے اور پڑھی ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالی نے اسے سورۃ الاحزاب کے تقریباً آخر میں 56ویں آیت ہے جو جس میں یہ حکم ذکر کیا گیا ہے صلاۃ و سلام کا. لیکن دیکھا جائے تو سورۃ الاحزاب کے شروع ہی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، آپ کی ازواج مطہرات کی عظمت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات مسلسل ذکر کی جا رہی ہیں. چنانچہ جب سورۃ الاحزاب شروع ہوئی تو اسی میں شروع میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات فرما دی تھی کہ النبی اولا بالمومنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، کہ نبی مومنین کی جانوں سے بڑھ کر ان کے قریب ہے،
یعنی مومن کو اپنی جان کے اوپر اتنا اختیار نہیں ہے جتنا نبی کو مومنین کی جانوں پر اختیار ہے. نبی مومنین کے لیے ان کی جانوں سے بڑھ کر قریب ہے. وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ, اور نبی کی جو بیویاں ہیں وہ تمام مسلمانوں کی مائیں ہیں. تو نبی کی عظمت, نبی کی حفاظت اور نبی کی کا تقدس وہ انسان کی اپنی جان مال ہر چیز سے بڑھ کر ہے. اسی لیے آپ نے حدیث سنی ہوگی کہ خدا کی قسم تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے والد سے, اس کی اولاد سے اور سارے لوگوں سے زیادہ اسے محبوب نہ ہو جاؤں. تو نبی جو ہے اسے سب سے زیادہ محبوب ہونا ضروری ہے کہ ہر مومن کے لیے وہ اپنی جان سے بھی بڑھ کر ہو, اپنے والدین سے بھی بڑھ کر ہو, اپنی اولاد سے بھی بڑھ کر ہو. اور اگر نبی کی محبت اپنی جان سے بڑھ کر نہیں ہے یا والدین اور اولاد سے بڑھ کر نہیں ہے تو آدمی کو اپنے ایمان کا جائزہ لینا چاہیے کہ میرا ایمان کس درجے کا ہے. تو سورۃ الاحزاب میں تو یہ بات ارشاد فرمائی گئی شروع میں کہ نبی جو ہیں ان کو مومنین کی جانوں پر خود مومنین سے بڑھ کر استحقاق حاصل ہے, اور نبی کی جو بیویاں ہیں وہ تمام مسلمانوں کی مائیں ہیں. پھر اسی سورۃ الاحزاب میں آگے جا کر یہ فرمایا گیا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, تمہارے لیے اللہ کے رسول میں اسوہ حسنہ ہے, یعنی نمونہ بنا کے ہم نے بھیج دیا جو تمام انسانوں میں افضل ترین انسان ہے. بعد از خدا بزرگ توئی, قصہ مختصر. اللہ تو اللہ ہے لیکن مخلوقات میں اگر کوئی انسان سب سے بڑھ کر ہے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں صاف کہہ دیا کہ تمہارے لیے رسول اللہ کے اندر بہترین نمونہ ہے. اگر تمہیں کوئی مجسم نمونہ چاہیے, چلتا پھرتا قرآن چاہیے, تو وہ نبی علیہ السلام ہے. اسی لیے جب حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے تو فرمانے لگی کہ تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق پوچھتے ہو, وہ تو قرآن تھے. کان خلقہ القرآن, آپ کے جو اخلاق تھے وہ قرآن تھے. ایک قرآن یہ لکھا ہوا ہے, ایک قرآن وہ تھا جو مدینہ کی گلیوں میں اور بازاروں میں چلتا پھرتا تھا اور امامت کراتا تھا مسجد نبوی کے اندر. تو یہ بات سورۃ الاحزاب میں ذکر کی گئی کہ تمہارے لیے رسول اللہ کے اندر اسوہ حسنہ ہے. اور پھر آگے ازواج مطہرات کو بھی سمجھایا گیا کہ تم نبی سے زیادہ نفقے کا مطالبہ مت کرو, ورنہ تو نبی تمہیں طلاق دے دیں گے, اور اللہ نے نبی کے لیے بہت عورتیں رکھی ہیں. اور پھر آگے تھوڑی سی آگے جا کر سورۃ الاحزاب ہی میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بھی ارشاد فرمائی کہ وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ, کہ اگر اللہ رسول کسی کام کا فیصلہ کر دیں تو پھر مومن کا اختیار ختم ہو جاتا ہے. اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کام کا حکم دے دیں, فیصلہ کر دیں, تو پھر کسی کو کوئی اختیار نہیں ہے بلکہ نبی کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم کرنا, آپ کے حکم کو دل سے ماننا یہ ضروری ہے. اور یہی بات سورۃ النساء میں بھی موجود ہے کہ فلا وربک لا یؤمنون, نہیں تیرے رب کی قسم لوگ مومن نہیں ہوں گے, حتی یحکموک فیما شجر بینہم, یہاں تک کہ آپ کو فیصلہ کن طاقت بنا دیں ان تمام معاملات میں جن میں لوگوں میں اختلاف ہے. ولا ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت, پھر اختلافی مسائل میں آپ جو بھی فیصلہ کریں یہ مومن اپنے دل میں کسی قسم کی کوئی تنگی بھی نہ پائیں. وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا, اور آپ کے سامنے سر تسلیم خم کر دیں. تو جو بات سورۃ النساء میں فرمائی گئی تھی کہ نبی کے فیصلے پر صرف گردن جھکا دینا ہی کافی نہیں ہے بلکہ دل سے راضی ہونا بھی ضروری ہے,
और समझें कि नबी ने जो फैसला किया है अलैहिस्सलाम वही 100% बरहक है, और अगर मेरे दिल में कुछ और आ रहा है तो ये शैतानी ख्यालात हैं। ये सूरत अल-अहज़ाब में फरमाया गया कि वमा काना लिमुमिनिन वला मुमिनतिन इज़ा क़ज़ल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकून लहुमुल ख़ियरतु मिन अम्रिहिम। फिर उसके थोड़ी ही आयतों के बाद ये फरमा दिया गया इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। हमने आपको शाहिद बनाकर भेजा है, हमने आपको मुबशिर बनाकर भेजा है, हमने आपको नज़ीर बनाकर भेजा है, हमने आपको दाई इल्लाह बनाकर भेजा है, हमने आपको नूरानी आफ्ताब बनाकर भेजा है। यानी अल्लाह ताला अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैसी कैसी तारीफ फरमा रहे हैं, हैरानी होती है। क्योंकि अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों की जो तमाम अच्छी अच्छी चीजें थी वो सारी जमा कर दी थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानों में इतने हसीन नमूना थे कि खुद अल्लाह ताला जो है उनको भी अपनी किबरियाई, अपनी कुदरत और अजमत के ये होता है कि कैसा इंसान मैंने बनाया है कि जो उसवा हसना है तमाम इंसानों के लिए। तो अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ फरमाई कि इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरन व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। क्या आपको हमने गवाह बनाकर भेजा है, हमने आपको बशारत देने वाला बनाकर भेजा है, हमने आपको डराने वाला बनाकर भेजा है, हमने आपको अल्लाह ताला की तरफ दावत देने वाला बनाकर भेजा है, और हमने आपको नूरानी आफ्ताब बनाकर भेजा है। फिर इसके आगे अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियात जिक्र फरमाई कि देखो कि और तो किसी आदमी के लिए चार से ज्यादा शादी करना जायज नहीं है, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम को हमने ये इख्तियार दिया है कि वो चार से ज्यादा शादियां कर सकते हैं। चुनांचे पांचवी शादी हजरत ज़ैनब बिनत जहश रजी अल्लाह अन्हा से हुई, जिसका सारा किस्सा सूरत अल-अहज़ाब में जिक्र किया गया। और फिर यह भी आपकी खसूसियत जिक्र की गई कि ला यहिल्लु लकन निसाउ मिन बादु वला अन तबदल बिहिन मिन अज़वाजिन वलौ आजबक हुस्नुहुन इल्ला मा मलकत यमीनुक। ये सारी जब खसूसियात जिक्र कर दी उसके बाद अब यहाँ इरशाद है कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर रहमतें नाजिल करते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा, ए ईमान वालो तुम भी नबी पर रहमत भेजो और सलाम भेजो। ये अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। और हकीकत यह है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत का अंदाजा नहीं कर सकते। कुरान पढ़े फिर पता चलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत क्या है। बाज़ लोग जो हमारे कुछ तौहीद वाले कहते हैं या गैर मुकल्लिदीन, तो ये बाज़ औक़ात ऐसी बात कर जाते हैं कि आदमी को हैरानी होती है, और कुछ ये जाहिर करने की कोशिश करते हैं कि जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आम इंसानों की तरह एक इंसान थे। ठीक है, आप इंसान थे, इसमें तो क्या शुबा है, लेकिन इंसान आम इंसानों की तरह नहीं थे, बल्कि इंसानों में अल्लाह ताला का पैदा किया हुआ सबसे बेहतरीन नमूना थे। इंसानों में सबसे बेहतरीन नमूना जो थे वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। इसीलिए कुरान ने सूरत अल-अहज़ाब में फरमाया लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, और इसीलिए सूरत अल-हुजरात में फरमा दिया गया कि जब नबी बैठे हो आप जोर से बात नहीं कर सकते। ला तरफ़ाउ अस्वातकुम फौक़ सौति नबी, नबी की आवाज़ से आवाज़ों से अपनी आवाज़ बुलंद मत करो। वला तजहरू लहू बिलकौल, और ज़ोर से उनके सामने बात मत करो। कजाहरे बाज़िकुम लिबाज़, जैसा तुम आपस में एक दूसरे से ज़ोर से बात कर लेते हो। और आगे फरमाया अंतहबत आमालुकुम, तुम्हारे आमाल सारे ख़त्म हो जाएंगे। वअंतुम ला तशऊरून, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा।
आम इंसान के सामने, आम बुजुर्ग के सामने, आम बादशाह के सामने आप जोर से बात कर सकते हैं, कर लेते हैं। सारे आदमी के अगले पिछले आमाल ख़त्म तो नहीं होते, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान ये कहता है कि ला तरफाउ अस्वातकुम फौक सौतिन नबी वला तजहरू लहू बिलकौल, आपके साथ आपकी आवाज़ से ज़्यादा अपनी आवाज़ बुलंद मत करो, आपके सामने ज़ोर से बात मत करो, अगर करोगे तो डर है कि तुम्हारे सारे आमाल ख़त्म हो जाएंगे, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। और ये वाकया सूरतुल हुजरात में आएगा कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अनहु और सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह अनहु के दरमियान कुछ आपस में इख्तलाफ हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे तो एक वफ्द आया हुआ था एक कौम का, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अनहु की राय यह थी कि काका इबन माबद जुरारा को इनका अमीर बना दिया जाए, और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु की राय थी कि आमिर इब्ने अहम को बना दिया जाए। तो थोड़ा सी इनमें आपस में कुछ गुफ्तगू हुई और इन दोनों की आवाज़ थोड़ी सी बुलंद हो गई। अल्लाह ताला की तरफ से ये आयत नाजिल हो गई, जो मुकद्दस तरीन दो सहाबा थे उनके बारे में आयत नाजिल हो गई कि जोर से अपनी आवाज़ मत निकालो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में। और फिर उसके बाद हालत ये हो गई थी कि उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु इतने आहिस्ता आवाज से बात करते थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक आवाज भी नहीं पहुंच पाती थी, चुनाचे आपको दोबारा पूछना पड़ता था कि आपने क्या फरमाया, इतने डर गए उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु। लोग समझते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम आम इंसानों की तरह इंसान थे, इंसान तो थे आम इंसानों की तरह नहीं थे, बल्कि इंसानों में मिसाली मुजस्सम नमूना कुरान थे वो। इसी तरह किसी मुसलमान को ये इजाजत नहीं है और नहीं थी, या सहाबा में किसी को इजाजत नहीं थी कि आपको घर से बुला ले, बल्कि कुरान ने सूरतुल हुजरात में ये हुक्म दिया कि जब बाहर निकलेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त बात करो, आपको दीवार के पीछे से आवाज देने की इजाजत नहीं है। इन्नल्लज़ीना युनादूनका मिन वराइल हुजुराती अक्सरुहुम ला याकिलून, जो लोग चार दीवारी के पीछे से आपको आवाज देते हैं कि उखरुज इलैना या मोहम्मद, जैसा कि रिवायत में आता है, अक्सरहुम ला याकिलून, ये अक्सर बेअक्ल लोग हैं। वलौ अन्नहुम सबरु हत्ता तखरुज इलैहिम, और अगर ये लोग सब्र करें यहां तक कि खुद आप बाहर निकल कर तशरीफ लाएं, लकान खैरल लहुम, तो ये बात इनके लिए बेहतर है। चुनाचे किसी सहाबी को ये इजाजत नहीं थी कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घर से बुलाए, हालांकि आप इतने मुतवाजे थे कि अगर कोई बुलाता तो आप तशरीफ ले आते, लेकिन अल्लाह ताला को ये गवारा नहीं था कि जिस इंसान को मैंने मुजस्सम नमूना बनाया है लोग उसकी इज्जत ना करें। चुनाचे फरमा दिया गया कि जो लोग चार दीवारी के पीछे से आपको आवाज देंगे वो बेअकल हैं, और उनको चाहिए कि सब्र करें, हत्ता तखरुज इलैहिम, यहां तक कि आप खुद उनकी तरफ निकल के आए। और इसके तफसीर में यह भी लिखा हुआ है कि ये जो आ रहा है कि हत्ता तखरुज इलैहिम, यहां तक कि आप उनकी तरफ निकल कर आए, इसमें इशारा इस बात की तरफ कि अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से निकले और तशरीफ ले जा रहे हैं उधर किसी काम से, तो भी आपको इजाजत नहीं है कि बीच में रोकें उनको। हाँ, अगर आप निकलें और आप ही की तरफ आए, तुम लोगों की तरफ आए, फिर तुम लोग बात कर सकते हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। यह अजमत है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और ये कुरान ने जाहिर की है। कुरान मजीद में आप देखें जहां कहीं अल्लाह ताला का जिक्र है उसके साथ रसूल का जिक्र है, कुल अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, मन युतीउर रसूल फकत अता अल्लाह, जगह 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 जगह। जब ये बात है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के मुकद्दस तरीन इंसान हैं,
अल्लाह ताला के पैदा किए हुए इंसानों में सबसे मिसाली इंसान है, मुजस्सम कुरान है। इस कुरान को आप चूमते नहीं चूमते, इस कुरान का आप एहतराम करते नहीं करते, तो ये तो इंसान भी नहीं है। लेकिन जो कुरान सरापा इंसान भी था और चलता फिरता था, उसकी अजमत का क्या अंदाजा होगा, उस कल्ब अथर का क्या अंदाजा होगा कि जिस पर कुरान नाजिल किया। इसलिए अल्लाह सुबहानहु व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत मुसलमानों के दिल में बिठाने के लिए ये सब आयात नाजिल की, और यहां ये हुक्म दिया कि तुम लोगों की ये जिम्मेदारी है कि नबी का एहसान मांगो, मानो, और एहसान मानकर मुसलसल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दुरूद व सलाम भेजा करो। इसलिए कि हमें जो कुछ मिला है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौफ़ील से मिला है। हम नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, ज़कात देते हैं, हज करते हैं, जिहाद, तबलीग, ज़िक्रुल्लाह, कुरान, हदीस, ये सब कहाँ से आई हैं? हमारी तो बराहे रास्त अल्लाह ताला से कोई मुलाकात नहीं हुई, अल्लाह ताला ने बराहे रास्त हमसे तो कोई कलाम नहीं फरमाया। जो कुछ हमें मिला है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूतियों के सदक़े से हमें मिला है। इसलिए मुहसिन आज़म अगर कोई है, हमारा जो सबसे बड़ा मुहसिन है वो कौन है? अल्लाह ताला के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और ये ऐसे मुहसिन आज़म हैं कि जिनका हम पर बेपनाह एहसान है, और अल्लाह ताला ने यह बात इरशाद फरमाई कि तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजा करो, मैं भी दुरूद भेजता हूं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर रहमतें नाजिल करते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि, ऐ ईमान वालों तुम भी नबी पर रहमत नाजिल करो। एक ही लफ्ज है सलात, और इसको अल्लाह ताला के लिए भी इस्तेमाल किया गया, इसको मलाइका के लिए भी इस्तेमाल किया गया, इसको मुसलमानों के लिए भी इस्तेमाल किया गया। अल्लाह सलात करते हैं, मलाइका सलात करते हैं, ऐ ईमान वालों तुम भी सलात करो। सलात के माने रहमत के, वैसे सलात के माने तारीफ के भी आते हैं, सलात के माने दुआ के भी आते हैं, और मदह सना के भी आते हैं, लेकिन जो आसान है वो है रहमत। लेकिन हर एक की रहमत दूसरे की रहमत से मुख्तलिफ होती है। मैं एक मिसाल देता हूँ आपको कि जनाब आप अपनी अम्मी पर, अपनी वालदा पर बड़ी रहमत की, उनके साथ बड़ी रहमत का मामला करते हैं, आपकी अम्मी भी आपके साथ बहुत रहमत का मामला करती हैं, आप अपने बच्चों के साथ भी बड़ी रहमत का मामला करते हैं, बच्चे भी आपके साथ रहमत का मामला करते हैं। है तो लफ्ज़ एक ही, लेकिन माँ की जो रहमत है बच्चों पर, या बच्चों की जो रहमत है माँ पर, उन दोनों की कैफियत में और नौईयत में जमीन आसमान का फर्क है। शौहर जो है वो बीवी पर बड़ा रहम करता है, बीवी शौहर पे बहुत रहम करती है, लेकिन दोनों के रहम रहम में जमीन आसमान का फर्क है। शौहर जब बीवी पर रहम करेगा, मतलब एक उसकी ख्याल रखेगा, उसकी ज़रूरियात ज़िंदगी, उसकी ख्वाहिशात, उसकी ज़रूरियात, और उसके साथ उसने सलूक करेगा। बीवी जब शौहर पर रहमत करेगी तो इसका मतलब कि इताअत करेगी, फरमाबरदारी करेगी, उसका ख्याल रखेगी, उसके घर की चीज़ों का ख्याल रखेगी। एक ही चीज़ है, एक ही लफ्ज़ है, मगर जब हम एक तरफ से बोलते हैं तो उसका माना कुछ और लिया जाता है, यानी मफहूम कुछ और होता है, और जब दूसरी तरफ से बोला जाता है तो एक जानवर है आपसे मोहब्बत करता है, जब आपके पास आता है तो अपना सर झुका लेता है, आप उसके ऊपर हाथ फेरते हैं, वो जानवर आपके साथ रहमत का मामला कर रहा है, आपको काटता नहीं है, और आप उसके साथ रहमत का मामला कर रहे हैं कि जनाब उसको सताते नहीं है, उसको चीजें दे रहे हैं, लेकिन आपकी रहमत और जानवर की रहमत उसके मफहूम जो है या मिसदाक जो है वो मुख्तलिफ है। लफ्ज़ एक ही होता है, लेकिन उसका जो अंदाज है, यानी उसका जो नतीजा है या मफहूम है, उसमें फ़र्क पड़ जाता है। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने यहाँ ये लफ्ज़ इरशाद फरमाया कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी, बेशक अल्लाह और उसके मलाइका यानी उसके फरिश्ते, युसल्लून अलन नबी, नबी पर
رحمت بھیجتے ہیں. اللہ تعالیٰ بھی نبی پر رحمتیں نازل کرتا ہے, ملائکہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمتیں نازل کرتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ, اے ایمان والو تم بھی نبی پر رحمت نازل کرو. اور یہ عجیب عبادت ہے کہ جو اللہ تعالیٰ بھی کرتا ہے, ملائکہ بھی کرتے ہیں اور مسلمان بھی کرتے ہیں. دو عبادتیں ایسی ہیں قرآن مجید میں کہ جو سب کے لیے ذکر کی گئی ہیں, ایک توحید کی گواہی, ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود. یہ جو توحید کی گواہی ہے یہ ہم بھی دیتے ہیں, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد الرسول اللہ, اور توحید کی گواہی اللہ بھی دیتا ہے اور فرشتے بھی دیتے ہیں, اولو العلم بھی دیتے ہیں. شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو, اللہ نے اس بات کی گواہی دی ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. والملائکہ, ملائکہ نے بھی اس کی گواہی دی ہے. واولو العلم, اور جتنے اہل علم ہیں وہ انہوں نے بھی اس کی گواہی دی ہے. قائمًا بالقسط, کیونکہ یہ انصاف کو قائم کرنے والی چیز ہے. تو توحید ایک ایسی چیز ہے کہ یہ ایک ایسی عبادت ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ بھی توحید کی گواہی دیتا ہے, فرشتے بھی توحید کی گواہی دیتے ہیں, اور جو مومن ہیں وہ بھی توحید کی گواہی دیتے ہیں. بالکل یہی معاملہ ہے درود شریف کا, یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل کرنے کا, کہ اللہ تعالیٰ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرماتے ہیں, ملائکہ بھی رحمت نازل فرماتے ہیں, اور مسلمانوں کے لیے بھی حکم ہے کہ تم بھی رحمت نازل کرو. کس طریقے سے رحمت نازل کرو؟ ایک تو یہ ہے کہ ہم دعا کریں کہ یا اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرما. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد, اور آپ کی پیروی کریں, اور جب اذان ہو تو دعا کریں کہ اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتی محمد للوسیلة والفضیلة. تو درود بھی بھیجیں, نماز اذان کے بعد دعا بھی کریں اور آپ کی پیروی کریں, ایک ایک چیز میں کہ آپ نے نماز کس طریقے سے پڑھی ہم بھی ویسے ہی پڑھیں, آپ نے روزہ کس طریقے سے رکھا ہم بھی ویسے ہی, آپ گھر میں کس طرح رہتے تھے ہم بھی ویسے ہی رہیں, آپ بولتے کس طرح تھے ہم بھی اسی طرح بولیں. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فدا ہو ابی و امی کو اللہ تعالیٰ نے کمال کا نمونہ بنا کر بھیجا تھا, تمام انسانوں میں سب سے افضل کامل تمرین نمونہ, قرآن کا نمونہ, حدیث کا نمونہ, اخلاق کا نمونہ, تصوف کا نمونہ, جو آپ خیر چاہو اس کا نمونہ اگر دیکھنا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فدا ہو ابی و امی کو انسان دیکھ لے یا ان کی تعلیمات کو دیکھ لے. اور یہ بھی بات ہے کہ چونکہ آپ نمونہ تھے اس لیے آپ کی زندگی کا ہر پہلو اللہ تعالیٰ نے کھول کے رکھ دیا, چنانچہ آپ کی جتنی باہر کی زندگی تھی وہ بھی ساری انسانوں سب انسانوں کے سامنے ہے, لیکن آپ کی جو پرائیویٹ زندگی تھی گھر کی, تو آپ کی 9 ازواج مطہرات رکھی گئیں تاکہ جو گھر کے اندر کی جو بھی پرائیویٹ زندگی ہے وہ ساری کی ساری مسلمانوں تک انسانوں تک پہنچ جائے کہ دیکھ لو یہ نمونہ ہے, باہر سے دیکھ لو اندر سے دیکھ لو. اور یہ کمال تھا کہ جو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے قریب ہوتا چلا جاتا تھا اس کو آپ سے محبت بڑھتی چلی جاتی تھی. شمائل ترمذی کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی پہلی مرتبہ دیکھتا تھا ہا بہو تو آپ سے ہیبت کھاتا تھا, یعنی ایک دل میں خوف سا اس کو محسوس ہوتا تھا کہ کیسی عظیم شخصیت ہے. وَإِذَا خَالَطَهُ مَعْرِفَةً أَحَبَّهُ, اور حدیث کے الفاظ ہے, لیکن جب آپ سے مل جول لگتا تھا محبت بڑھتی چلی جاتی تھی, تو وہ جو جلال تھا آپ کا ہیبت تھی وہ کم ہوتی چلی جاتی تھی اور محبت بڑھتی چلی جاتی تھی. اور یہی آدمی کے سچے ہونے کی علامت ہے کہ دور سے دیکھیں تو تھوڑا سا خوف سا محسوس ہو, لیکن جتنا قریب آپ آتے چلے جائیں اتنی محبت بڑھتی چلی جائے. تو یہ کمال تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو یہ وہ عبادت ہے, دو عبادتیں ہو گئیں,
एक तौहीद की गवाही, दूसरा दुरूद शरीफ। तो ये अल्लाह ताला भी तौहीद की गवाही देता है, फरिश्ते भी तौहीद की गवाही देते हैं और तमाम मुसलमान भी तौहीद की गवाही देते हैं। शहीद अल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लाहु वल मलाइका व उलुल इल्म क़ाइमन बिल क़िस्त ला इलाहा इल्लाहु वल अज़ीज़ुल हकीम। और कहते हैं ये जो आयत है सुबह शाम पढ़नी भी चाहिए ताकि तौहीद की गवाही सुबह भी हो और शाम भी हो, फजर के बाद भी आदमी याद पढ़ ले, मगरिब के बाद भी पढ़ ले। दूसरी जो चीज है वो है दुरूद शरीफ, कि अल्लाह ताला जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत नाजिल करता है, मलाइका रहमत नाजिल करते हैं। मुसलमानों के लिए भी हुक्म ये है कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत नाजिल करें, यानी रहमत के लिए दुआ करें। चुनाचे फरमाया गया इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते युसल्लूना अलन नबी, नबी पर रहमतें नाजिल करते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए ईमान वालो, सल्लू अलैहि, तुम भी नबी पर रहमतें नाजिल करो, वसल्लिमु तस्लीमा, और आपके पर सलामती भेजा करो, आप पर सलामती भेजा करो। सलामती से क्या मुराद है? सल्लम, दुरूद शरीफ है ना, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे एक बुजुर्ग थे हजरत मुफ्ती जमील अहमद साहब थानवी रहमतुल्लाह अलैह, तो मुझसे फरमाने लगे कि मैंने तीन दुआएं की थी, अल्लाह ताला ने तीनों कबूल फरमाई। तो फरमाया पहले तो मैंने, पहली दुआ तो मैंने ये की थी कि मेरे सारे बच्चे जो हैं वो आलिम हों, फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह सारे बच्चे मेरे आलिम हैं। फरमाया कि दूसरी दुआ मैंने ये की थी कि मेरा घर जो है वो मस्जिद से दूर हो। मैं बड़ा हैरान हुआ, मैंने कहा हजरत ये आपने क्यों दुआ की कि मस्जिद घर से दूर हो? फरमाया देखो भाई बात यह है कि मौलवी लोग हैं, बैठे रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, चलना फिरना हमारा होता नहीं, तो अगर मस्जिद दूर होगी तो इस बहाने से चलना फिरना हो जाता है, आदमी मस्जिद जाता है, मस्जिद से आता है, और गुनाह भी माफ होते हैं, जाते भी गुनाह माफ होते हैं, आते भी माफ होते हैं, दर्जात बुलंद होते हैं। फिर मुझसे फरमाने लगे कि मैं 10,000 मरतबा दुरूद पढ़ लेता हूँ आते जाते, मस्जिद आते भी जाते भी 10,000 मरतबा। मैंने कहा हजरत आप 10,000 मरतबा? फरमाया, मैंने कहा, कहने लगे सबसे छोटा दुरूद पढ़ता हूँ मैं। मैंने कहा जी वो कौन सा है? कहने लगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब ये मुकम्मल दुरूद है और सबसे छोटा दुरूद है, तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ये मुकम्मल दुरूद है। और जब ये आयत नाजिल हुई तो इससे पहले इस आयत के यानी इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी से पहले एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को नमाज सिखा चुके थे, और नमाज के अंदर तहियात पढ़ी जाती है, तो तहियात में वो दुआ आती है कि तहियातु लिल्लाहि व सलावातु व तैयबातु व सलामु अलैका अय्युहन नबी, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, ए नबी आप पर सलामती नाजिल हो, व रहमतुल्लाह आप पर अल्लाह की रहमतें नाजिल हो, व बरकातु और अल्लाह की बरकतें आप पर नाजिल हो, अस्सलामु अलैना हमारे ऊपर भी सलामती नाजिल हो, व अला इबादिल्लाहि सालिहीन और अल्लाह के नेक बंदों पर भी सलामती नाजिल हो। और ये अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन में वाव तगायुर के लिए है, यानी अपने आप को नेक मत समझो, बल्कि यह है कि या अल्लाह हम पर भी सलामती नाजिल फरमा और अल्लाह के नेक बंदों पर भी सलामती नाजिल फरमा, तो यह आतफ तगायुर के लिए। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन। तो सहाबा ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह ये सलाम तो हमें मालूम है, आपने हमें सिखा दिया, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। लेकिन सलात किस तरीके से करें? तो आपने वो दुरूद सिखलाया जो दुरूद इब्राहिमी है, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। ये दुरूद इब्राहिमी है जो हम नमाज के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते हैं।
वैसे दुरूद के बहुत सारे सीगे हैं, दुरूद के बहुत सारे कलिमात हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी हैं। हकीमुल उम्मत हज़रत मौलाना शरीफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक रिसाला लिखा है, ज़ादुस सईद फ़ी सलाति अला नबील वहीद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उसमें ज़ादुस सईद के अंदर दुरूद शरीफ के मुख्तलिफ सीगे जिक्र किए गए हैं। तो कोई सा भी दुरूद आप नमाज के अंदर पढ़ लें, आपकी सुन्नत अदा हो जाएगी। तो ये अलबत्ता अफजल ये है जो हम नमाज में हम याद किया हुआ अल्हम्दुलिल्लाह उसको पढ़ते हैं, ये सबसे बेहतर है और ये भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिखाया हुआ है। लेकिन इसके अलावा भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिखाए हुए और भी दुरूद शरीफ है। बाज़ों में फिल आलमीन आता है, बाज़ों में तरहम आता है, बाज़ों में सल्लमता आता है, सल्लम आता है। तो उनमें से कोई भी दुरूद इंसान पढ़ ले तो उससे सुन्नत अदा हो जाएगी। और बाज़ उलमा ने फरमाया कि चूंकि इसमें हुक्म है कि या अय्युहल्लज़ीन आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा, ए ईमान वालो नबी अलैहिस्सलाम पर दुरूद व सलाम भेजो, तो इसलिए उम्र भर में एक मरतबा दुरूद भेजना फर्ज है। और जब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है नामी इसमें गरामी आए तो दुरूद शरीफ भेजना वाजिब है, एक मरतबा भेजना वाजिब है। जब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो एक मरतबा कम से कम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहना वाजिब है, और दूसरी तीसरी चौथी मरतबा कहना मुस्तहब है, वाजिब नहीं है, मुस्तहब है। और नमाज के अंदर जो दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है वो सुन्नत है, इसलिए कहा जाता है कि दुरूद शरीफ उम्र भर में एक मरतबा फर्ज। जब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी इसमें गरामी आए तो एक मरतबा वाजिब, और नमाज में सुन्नत। और जब बार बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जाए तो मुस्तहब। और भी बहुत सारे मुस्तहब जगह हैं जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेना चाहिए, दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। दुआ, दुआ में भी अफजल ये है कि आप पहले भी अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान करें, दुरूद शरीफ पढ़ें, फिर दुआ मांगें, फिर आखिर में भी दुरूद शरीफ पढ़ें और अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान करें। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद ये अजीब इबादत है जो अल्लाह ताला भी करते हैं, मलाइका भी करते हैं मोमिनीन। हत उबैय इब्ने काब रजी अल्लाह अन्हु की एक हदीस बड़ी अजीब है, वो फरमाते हैं कि जब ये आयत नाजिल हुई तो मैंने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, मैंने अपनी दुआ का आधा वक्त जो है वो अब दुरूद में लगा दिया है। जो मैं अस्कार पढ़ता था, दुआएं पढ़ता था, दुआएं मांगता था, तो आधा वक्त जो है मैं दुरूद शरीफ पढ़ता हूं। आपने फरमाया कि बहुत अच्छा है, और अगर ज्यादा करना चाहो तो और ज्यादा कर लो। तो उन्होंने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह ठीक है, मैं अब दो तिहाई वक्त जो है वो दुरूद शरीफ में लगाया करूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बहुत अच्छा है, और ज्यादा करना चाहो और ज्यादा कर लो। उन्होंने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, मैं अब सारा वक्त जो है दुरूद शरीफ ही में लगाऊंगा और कोई दुआ ही नहीं मांगूंगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़न युक्फा हम्मुक व युग़फ़रु ज़म्बुक, कि अगर तुम ऐसा करोगे तुम्हारी सारी परेशानियों की किफायत हो जाएगी, तुम्हारे सारे गुनाहों की मग़फ़िरत कर दी जाएगी। इज़न युक्फा हम्मुक व युग़फ़रु ज़म्बुक, अगर ऐसा करोगे यानी मुसलसल दुरूद ही पढ़ते रहोगे तो कोई और दुआ मांगने की भी जरूरत नहीं रहेगी। युक्फा हम्मुक, सारी परेशानियों के लिए ये दुरूद काफी हो जाएगा। वह युग़फ़रु ज़म्बुक, और जो गुनाह है वो भी माफ हो जाएंगे। और ये भी हदीस आपने सुनी होगी, मन सल्ला अलैहि वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि अशरा, जो आदमी एक मरतबा मेरे ऊपर दुरूद भेजता है यानी रहमत नाजिल करता है, अल्लाह ताला उसके ऊपर 10 रहमतें नाजिल करता है। हम तो एक मरतबा भेजते हैं दुरूद शरीफ, अल्लाह ताला उस एक दुरूद भेजने की वजह से 10 दुरूद हम पर भेज देते हैं, यानी 10 रहमतें हमारे ऊपर नाजिल हो जाती हैं। अजीब ये है।
और हकीकत यह है कि जितना इंसान दुरूद शरीफ पढ़े उतना ही सुकून बढ़ता चला जाता है। ये जो हमारी तबीयतों में बेचैनी, घबराहट, अक्सर लोग मुझे कहते हैं घबराहट, मैंने कहा दुरूद पढ़ा करो, क्योंकि दुरूद शरीफ से सुकून पैदा होता है। अल्लाह ताला रहमत नाजिल फरमाएंगे, जब अल्लाह ताला रहमत नाजिल फरमाएंगे तो क्या परेशानी, क्या घबराहट, दिल तो पुरसकून रहेगा। और ये जो हदीस शरीफ में लोग मुस्तालिब इल्म है हदीस शरीफ के, इनको तो बड़ा शरफ हासिल होता है, सुबह से शाम तक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते रहते हैं। और जो हुक्म है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुबान से नाम लेने का, वही हुक्म है लिखने का भी। अगर आदमी कोई खत लिख रहा है या आप वो लिख रहे हैं, कोई क्या मैसेज लिख रहे हैं, तो भी उसमें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुबान से पढ़ना या लिखना ये भी वाजिब है। एक मरतबा मैसेज आपने लिखा, उसमें एक मरतबा कम से कम आपको सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा पढ़ना चाहिए, लिखना चाहिए। बाद लोग जो है आजकल SW डाल देते हैं, और आजकल ये भी चला है कि अस्सलामु अलैकुम के बजाय AOA पता नहीं क्या लिख देते हैं, और समझते हैं कि अस्सलामु अलैकुम अदा हो गया। हालांकि ना इससे अस्सलामु अलैकुम अदा होता है, ना SW डालने से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदा होता है, ना ही 786 लिखने से बिस्मिल्लाह अदा होती है। बिस्मिल्लाह तो उस वक्त अदा होगी जब आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जुबान से पढ़ेंगे। AOA कहने से सलाम की सुन्नत अदा नहीं होगी, सलाम की सुन्नत तो उसी वक्त अदा होगी जब आप कहेंगे अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातु, या कम से कम अस्सलामु अलैकुम तो कहें, व रहमतुल्लाह से आप बखीर हो रहे हैं तो चलो, लेकिन अस्सलामु अलैकुम तो लिखें, वालेकुम अस्सलाम तो लिखें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल-बखील अल्लज़ी मन ज़ुकिरतु इंदहु फलम युसल्ली अलैया, बड़ा बखील वो शख्स है कि जिसके सामने मेरा जिक्र किया गया और उसने मेरे ऊपर दुरूद नहीं भेजा। इतना एहसान है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम यहाँ बैठे हुए हैं, कुरान मजीद पढ़ रहे हैं, मस्जिद में हम बैठे हुए हैं, ये मस्जिद, ये कुरान, ये किसके तुफैल है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफैल है। हमारे एक बुजुर्ग का किस्सा है तो कि उनके सामने एक आदमी ने कहा, भाई मैं तो अल्लाह मियां को जानते नहीं, मैं तो सिर्फ हुजूर को जानता हूं। तो वो जिसने सुना था वो बड़ा घबराया कि पता नहीं ये तौहीद के खिलाफ इसने बात कह दी, कुफरिया कह दी, क्या कह दी। तो वह हमारे एक बुजुर्ग के पास गया कि हजरत वही कह रहा था। तो कहा कि हाँ तुमने क्या अल्लाह ताला से मुलाकात की है? कहा नहीं। कहा तुम्हें भी जो कुछ जो मिला है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तुफैल ही तो मिला है, इसलिए हमारे ऊपर सबसे ज्यादा एहसान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, यानी मखलूकात में। बाकी उसके बाद फिर अल्लाह तो अल्लाह है, वो तो खालिक है, कहाँ खालिक कहाँ मखलूक, बाद अस खुदा बुजुर्ग तो ही किस्सा मुख्तसर। इसलिए खुद अल्लाह सुबहानहू व तआला ने हमें हुक्म दिया है, ए ईमान वालो नबी पर रहमतें नाजिल किया करो, क्योंकि तुम्हारे सबसे बड़े मोहसिन नबी हैं। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर रहमतें नाजिल करते हैं। या अय्युहल्लज़ीन आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा, ए ईमान वालो नबी के ऊपर सलात भी भेजो और सलाम भी भेजो, रहमतें भी नाजिल करो और आपके ऊपर सलामती भी भेजो, यानी अस्सलामु अलैकुम अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातु। अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ये आयत तो पूरी हो गई। अगली आयत से बेहतर ये नहीं कि हम बैठ के दुरूद शरीफ ही पढ़ लें आज, क्योंकि अभी हैं 10-15 मिनट, तो हमने दुरूद शरीफ के इतने फजाइल पढ़े हैं, बयान किए हैं। खाली बयान करने से तो काम चलता नहीं जब तक के आदमी अमल ना करे, इसलिए हम दुआ कर लेते हैं ताकि मगरिब तक बैठ के हम इंशाल्लाह आज दुरूद शरीफ ही पढ़ेंगे। दुआ कर लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना
وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ہمارے اس بیٹھنے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا ارحم الراحمین ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو پہچاننے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمارے دلوں میں آپ کی محبت پیدا فرما آپ کی عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما یا اللہ ہمیں زیادہ سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمیں اتباع سنت کی توفیق عطا فرما آپ نے جو ہمیں احکام دیے ان احکام کو ماننے کی توفیق عطا فرما ان احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اور آپ کے احسانات جو جن سے ہماری گردن جھکی ہوئی ہے یا اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان احسانات کا اپنی طرف سے اجر عظیم عطا فرما یا اللہ اس قرآن کی برکت سے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہمارے تمام چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما ہماری خطاؤں کو معاف فرما ہماری لغزشوں کو معاف فرما ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما یا اللہ جو مریض ہیں انہیں صحت عطا فرما دے بیماروں کو شفا عطا فرما یا اللہ جو بے گھر ہیں انہیں گھر عطا فرما یا اللہ جو بے اولاد ہیں اپنے فضل و کرم سے یا ارحم الراحمین انہیں اولاد صالح نرینہ عطا فرما یا اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما جو مقروض ہیں انہیں قرضے سے نجات عطا فرما جو بے گھر ہیں انہیں ذاتی گھر عطا فرما جن کے رشتے نہیں ہوئے یا اللہ انہیں اچھے رشتے عطا فرما یا اللہ ہمیں ہماری جو جائز حاجتیں ہیں سب قرآن کی برکت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اپنی رحمت کاملہ سے یا اللہ تمام ہماری جائز حاجتوں کو پورا فرما وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا للحمد لله رب العالمين مغرب تک درود شریف پڑھنے کا اہتمام کیجیے.